प्यारे बच्चों आज आप गणिती दुनिया क्लास 5 चैप्टर 1 संख्यावादी एक्सरसाइज 1.3 ਕਰਾਂਗੇ ਚਲੋ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਆਂ ਫਰਸਟ ਕੁਐਸਚਨ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਹੈ ਖਾਲੀ ਸਥਾਨ ਵਿੱਚ ਅਨਿਸ਼ਾਨ ਦੇ ਰੱਖੇ ਨੇ ਇੱਕ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆ ਤੇ ਆ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝੋ ਆ ਜਿਹੜਾ ਹੁੰਦਾ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਧਿਆਨ ਰੱਖਿਓ ਬੱਸ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੀ ਸੰਖਿਆ ਵੱਡੀ ਹੋਊਗੀ ਉਸ ਪਾਸੇ ਖੁੱਲੇ ਵਾਲੀ ਸਾਈਡ ਹੋਊਗੀ ਜਿਵੇਂ ਮੰਨ ਲਓ 9 ਤੇ ਉਰੇ 8 ਹੈ ਤਾਂ ਆਹ 9 ਵੱਡਾ ਹੈ ਤਾਂ 9 ਸਾਈਡ ਜਿਹੜਾ ਆ ਖੁੱਲਿਆ ਮੂੰਹ ਹੋਊਗਾ ਠੀਕ ਹੈ ਜੇ ਆਪਾਂ ਇਹ ਕਰ ਦਈਏ ਤਾਂ ਇਧਰ ਨੂੰ ਖੁੱਲਾ ਮੂੰਹ ਹੋ ਗਿਆ ਠੀਕ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਸੰਖਿਆ ਵੱਡੀ ਹੋਊਗੀ ਉਸ ਪਾਸੇ ਆ ਸਿੱਧਾ ਜਲਾ ਲੋ ਕੀ ਵੱਡਾ ਮੂੰਹ ਹੋਊਗਾ ਠੀਕ ਹੈ ਤੇ ਜੇ ਬਰਾਬਰ ਹੋਊਗੀ ਤਾਂ ਬਰਾਬਰ ਦਾ ਨਿਸ਼ਾਨ ਹੈ ਚਲੋ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ अठ हज़ार बहत्तर है तो एक हज़ार अठ सौ बहत्तर है कि बड़ी होगी अठ हज़ार बह नौ हज़ार अठ सौ छिहत् तो सोलह हज़ार सत्त सौ उन्नवे बड़ा होगा सोलह हज़ार सत सौ उवे अगे देखो इक्की हज़ार नौ सौ सोलह तो उन्ती हज़ार एक सौ इकाहठ बड़ा होगा उनत्ती हज़ार एक सौ इकाहठ अगे देखो चाली हज़ार दो सौ चौंती तो बत्ती हज़ार दो सौ चौंती व्डा कि हो गया चाली हज़ार दो सौ चौंती अगे देखो पैंती हज़ार तीन तो पैंती हज़ार तीन दोनों की हो गए बराबर नैक्सट सठ हज़ार एक सौ चार से सठ हज़ार एक सौ चाली वा हो गया सठ हज़ार एक सौ चाली नेक्स्ट है बवंजा हज़ार आठ सौ अठत्ती पंताली हज़ार आठ सौ पचासी बड़ा हो गया बवंजा हज़ार आठ सौ अठत्ती नैक्सट है नड़िनवे हज़ार नौ सौ नड़िन्नवे तो एक पास एक लख है तो एक लख जो बड़ा हो गया सैकंड क्वेश्चन जोड़ा है हेठ लिखिया संख्याव सब तो वीडी संख्या लिखो आपको संख्या दे रखी है इस सब तो बड़ी संख्या होगी देखो संख्या की है अठ हज़ार एक सौ बहत्तर दो हज़ार सौ अठ हज़ार एक सौ सताई अठ हज़ार सौ अठाई अठ हज़ार पाँच सौ सताई बड़ी संख्या होगी बड़ी संख्या होगी अठ हज़ार सौ अठाई दूजा है सठ हज़ार सठ छियाहठ हज़ार हज़ार सौ छियाठ हज़ार छः सौ तो सठ हज़ार छे इना चो बड़ी संख्या कि बड़ी संख्या होगी साठ छियाहठ हज़ार छः सौ साठ नैक्सट है अठवंजा हज़ार कत्ती तेरह हज़ार दो सौ अठवंजा पैंती हज़ार एक सौ पचासी इक्यासी हज़ार एक सौ पैंती तो छियासी हज़ार तीन सौ ग्यारह बड़ी होगी छियासी हज़ार तीन सौ ग्यारह नैक्सट है संताली हज़ार चार सौ तरताली तिहत्र हज़ार चार सौ चौंती चौली हज़ार चार सौ तिहत्र चौहत्तर हज़ार चार सौ सैंती तो चौंती हज़ार चार सौ चौहत्तर वो संख्या जी है होगी चौहत्तर हज़ार चार सौ सैंती नैक्सट है अठ सौ बहत्तर कत्ती हज़ार अठ सौ सताई पाँच हज़ार एक सौ त्रासी कत्ती हज़ार सात सौ पच्ची चालीस हज़ार चार सौ छब्बी बड़ी संख्या जी होगी होगी हो चालीस हज़ार चार सौ छब्बी नैक्सट देखो नैक्सट है प्रश्न नंबर तीन हेठ लिखिया संख्याव सब तो बड़ी सॉरी सब तो छोटी संख्या लिखो सब तो छोटी संख्या लिखनी है नौ हज़ार चौंठ सत हज़ार तीन सौ बहत्तर अठ हज़ार नौ सौ अठती नौ हज़ार सत्त सौ छियाली नौ हज़ार नौ सौ बयाली सब तो छोटी संख्या होगी कित हज़ार तीन सौ बहत्तर अगे है इक्यासी इक्यासी हज़ार अठारह अस्सी हज़ार एक सौ अठ हजार अठ सौ दस अठारह हज़ार अठारह दस हज़ार अठारह सब तो छोटी संख्या होगी दस हज़ार अठारह अगे देखो बत्ती हज़ार तीन सौ चौंती तेई हज़ार चार सौ तरताली चौबीस हज़ार तीन सौ चौंती तेती ती हज़ार तीन सौ बयाली बत्ती हज़ार तीन सौ तरतालीस सब तो छोटी संख्या होगी तेईस हज़ार चार सौ तरताली अगे है नौ सौ सताई उनताली हज़ार दो सौ बहत्तर तिरानवे हज़ार दो सौ सताई छियालीस हज़ार दो सौ अठती सताई हज़ार नौ सौ नड़िन्नवे सब तो छोटी संख्या होगी नौ सौ सताई तरतालीस हज़ार एक सौ अड़तालीस सताली हजार आठ सौ तेरह अड़तालीस हज़ार एक सौ चौंती चौंती हजार एक सौ अड़तालीस तेरह हज़ार चार सौ इक्यासी सब तो छोटी संख्या होगी तेरह हज़ार चार सौ इक्यासी अगे देखो संख्या ਪਰਸਨ ਨੰਬਰ 4 ਸੰਖਿਆਵਾਂ ਨੂੰ ਵਾਧੇ ਕਾਰਮ ਵਿੱਚ ਲਿਖਣਾ ਹੈ ਵਾਧੇ ਕਾਰਨ ਦਾ ਮਤਲਬ ਪਹਿਲੇ ਛੋਟੀ ਫਿਰ ਵੱਡੀ ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰਦੇ। ਸੰਖਿਆ ਦੇਈ ਹੋਈ ਹੈ 9036 6309 9610 699 ਤੇ 1000 ਵਾਧੇ ਕਾਰਨ ਚ ਲਿਖਾਂਗੇ ਤਾਂ ਪਹਿਲੇ 699 ਫਿਰ 1000 ਫਿਰ 6309 ਫਿਰ 9036 ਫਿਰ 9610 अगला है चौंती हज़ार चार सौ बानवे चौरानवे हज़ार सात सौ तेरह उणंजा हजार दो सौ तिहत्र इकाहठ हज़ार संताली बवंजा हज़ार तीन सौ चौंठ बध्रम से लिखना है तो सब तो पहले सब तो छोटी छेंती हज़ार चार सौ बानवे फिर उन्वंजा हज़ार दो सौ तिहत्तर फिर बवंजा हज़ार तीन सौ चौंठ फिर इकाहठ हज़ार संताली फिर चौरानवे हज़ार सात सौ तेरह अगे देखो त्रेंट हज़ार नौ सौ तेरह छत्तीस हज़ार आठ सौ उन्त्ती पंताली हज़ार दो सौ इकाहठ इक्ट हज़ार पं सौ चौदह त्रेंट हजार आठ सौ उन्नी बदते क्रम से लिखना है सब तो छोटी छत्तीस हज़ार आठ सौ उन्त्ती फिर पंताली हज़ार दो सौ इकहठ फिर इक्ठ हज़ार पं सौ चौदह फिर त्रेंट हजार अठ सौ उन्नीस फिर त्रेंट हज़ार नौ सौ अठारह अगे देखो छत्तीस हज़ार एक सौ अठारह सत्तर हज़ार दो सौ पच्चीस सताईस हजार बावंजा छत्तीस हज़ार तीन सौ तरतालीस बवंजा हज़ार तिहत्तर सब तो छोटी संख्या तो शुरू होंगे, सताईस हज़ार बवंजा छत्तीस हज़ार एक सौ अठारह फिर छत्तीस हज़ार तीन सौ तरतालीस फिर बवंजा हज़ार तिहत्तर फिर सत्तर हज़ार दो सौ पच्ची नैक्सट अठाई हज़ार एक सौ छत्तीस अठाई हज़ार दो सौ छत्तीस अठाई हज़ार अठ सौ अठाई हज़ार पाँच सौ चौंती तो अठाई हज़ार चार सौ पैंती सब तो छोटी संख्या तो शुरू होगा अठाई हज़ार एक सौ छत्ती अठाई हज़ार दो सौ अठाई हज़ार चार सौ पैंती अठाई हज़ार पाँच सौ चौंती फिर अठाई हज़ार अठ सौ तरवंजा नैक्सट घटते क्रम से लिखना घटते क्रम से मतलब सब तो बड़ा फिर उस तो छोटा फिर उस छोटा तो चलो सत्त हज़ार चुरासी अठ हज़ार चुरासी चाली चार हज़ार अड़ताली हज़ार चुहत्र तो छः हज़ार सत्त सौ पचासी एवरेज सब तो बड़ा पहले लिखना सब तो बड़ा होगा अठ हज़ार चुरासी फिर सत्त हज़ार चुरासी फिर छः हज़ार सत्त सौ पचासी फिर पाँच हज़ार चुहत्र फिर चार हज़ार अड़ताली अगला है इकाहठ हज़ार दो सौ बहत्तर इकहत् हज़ार दो सौ बाहठ इकवंजा हज़ार सात सौ इक्की इकतालीस हज़ार एक सौ बारह बाहठ हज़ार दो सौ इकहत्तर सब तो बड़ी संख्या इकहत्तर हज़ार दो सौ बाहठ बाहठ हजार दो सौ इकहत्तर इक सकाह हज़ार दो सौ बहत्तर इकवंजा हज़ार सात सौ इक्की इकतालीस हज़ार एक सौ बारह नैक्सट है बहत्तर हज़ार दो सौ अस्सी बयासी हज़ार सत्त सौ भी सतासी हज़ार दो सौ भी बयासी हजार दो सौ सत्तर अठाई हज़ार सात सौ अस्सी तो आ गया सतासी हज़ार दो सौ बी बयासी हज़ार सात सौ बी बयासी हज़ार दो सौ सत्तर बहत्तर हज़ार दो सौ अस्सी फिर अठाई हज़ार सात सौ अस्सी नैक्सट है नड़िनवे हज़ार तेहठ तिरानवे हज़ार त्रासी चौरानवे हज़ार आठ सौ पैंती नड़िनवे हज़ार तिरानवे तो छियानवे हज़ार उन्ताली सब तो व्डा नड़िनवे हज़ार तिरानवे नड़िनवे हज़ार तरेहठ छियानवे हज़ार उन्ताली चौरानवे हज़ार आठ सौ पैंती तिरानवे हज़ार तरासी नैक्सट है तरासी हज़ार दो सौ छब्बी छियासी हज़ार दो सौ तीन अठा अठाई हज़ार तीन सौ छे अठाई हज़ार छे सौ छः तो सताई हज़ार पौ तीन सब तो बे तो शुरू 86203 83226 28603 28306 27503 ਠੀਕ ਹੈ 6ਵਾਂ ਪਰਸ਼ਨ ਅੰਕਾਂ 6 7 8 4 ਅਤੇ 1 ਨੂੰ ਵਰਤਦੇ ਹੋਏ ਪੰਜ ਅੰਕਾਂ ਦੀ ਵੱਡੀ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਅਤੇ ਛੋਟੀ ਤੋਂ ਛੋਟੀ ਸੰਖਿਆ ਬਣਾਨੀ ਹੈ ਚਲ ਦੇਖੋ 6 7 8 4 1 ਅਨਾਂ ਨੂੰ ਬੱਤ ਦੇ ਹੋਏ ਆਪਾਂ ਨੇ 5 ਅੰਕਾਂ ਦੀ ਵੱਡੀ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਜਦੋਂ ਵੀ 5 ਅੰਕਾਂ ਕਿਸੇ ਕਿੰਨੇ ਅੰਕਾਂ ਦੀ ਜੇ ਵੱਡੀ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਸੰਖਿਆ ਬਣਾਣੀ ਹੈ ਤਾਂ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੇ ਅੰਕ ਲਓ ਤਾਂ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੇ ਆਪ ਅੰਕ ਕਿੰਨੇ ਨੇ ਸਾਰੇ 5 ਹੈ ਔਰ ਆਪਾਂ ਨੇ 5 ਅੰਕਾਂ ਦੀ ਹੀ ਬਣਾਣੀ ਹੈ ਤਾਂ ਵੱਡੇ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਓ 8 7 6 4 1 ਆ ਵੱਡੀ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਸੰਖਿਆ ਹੋ ਗਈ ਤੇ ਹੁਣ ਛੋਟੀ ਤੋਂ ਛੋਟੀ ਬਣਾਵਾਂਗੇ ਤਾਂ ਉਹ ਕੀ ਹੋ ਜਾਊਗੀ ਛੋਟੇ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਓ एक चार छ सत अठ ये छोटी तो छोटी संख्या हो जुगी देखो यही है बड़ी तो बड़ी संख्या अठ हज सतासी हज़ार छः सौ इकताली छोटी तो छोटी संख्या चौदह हज़ार छः सौ अठहत्शन नंबर सात अंका 5 8 3 0 ਅਤੇ 9 ਨੂੰ ਵਰਤਦੇ ਹੋਏ ਪੰਜ ਅੰਕਾਂ ਦੀ ਵੱਡੀ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਅਤੇ ਛੋਟੀ ਤੋਂ ਛੋਟੀ ਸੰਖਿਆ ਲਿਖੋ ਦੇਖੋ ਇਹੀ ਅੰਕ ਆਪਾਂ ਨੇ ਲੈਣੇ ਆ ਤਾਂ ਜਦੋਂ ਵੀ ਆਪਾਂ ਵੱਡੀ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਸੰਖਿਆ ਬਣਾਉਂਦੇ ਆ ਤਾਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਵੱਡੇ ਅੰਕ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਅੱਗੇ ਲਿਖਿਆ ਜਾਂਦਾ ਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ 8 9 ਹੋ ਗਿਆ 8 ਫਿਰ 5 ਫਿਰ 3 0 ਠੀਕ ਹੈ ਤੇ ਜੇ ਆਪਾਂ ਨੇ ਛੋਟੀ ਸੰਖਿਆ ਬਣਾਣੀ ਹੋ ਤਾਂ ਛੋਟੇ ਲੈਟਰ ਛੋਟੇ ਅੰਕ ਤੋਂ ਆਪਾਂ ਨੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨਾ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਔਰ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਧਿਆਨ ਰੱਖਿਓ ਕਿ ਔਰੇ ਜਿਹੜਾ ਛੋਟਾ ਅੰਕ ਹੈ ਉਹ ਜ਼ੀਰੋ ਹੈ ਤੇ ਕੋਈ ਵੀ ਸੰਖਿਆ ਜੇ ਆਪਾਂ ਜ਼ੀਰੋ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਾਂਗੇ ਤਾਂ ਤਿੰਨ 598 ਇਹ ਚਾਰ ਅੰਕਾਂ ਦੀ ਸੰਖਿਆ ਬਣੂਗੀ ਪੰਜ ਅੰਕਾਂ ਦੀ ਨਹੀਂ ਬਣਦੀ। ਤੋਕ ਹੋ ਗਿਆ ਆਪਾਂ ਪਹਿਲੇ ਹੀ ਪੜਾਏ ਜੇ ਮੰਨ ਲਓ ਮੈਂ ਕਹਾ ਕਿ 2 ਹੈ। ਇਹਦੇ ਜੇ ਮੈਂ ਖੱਬੇ ਪਾਸੇ ਯਾਨੀ ਕਿ ਲੈਫਟ ਸਾਈਡ ਤੇ ਜ਼ੀਰੋ ਲਾਵਾਂਗੀ ਤੇ 2 ਹੀ ਰਹੂਗਾ। ਇਹ ਹੀ ਜੇ ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਰਾਈਟ ਸਾਈਡ ਤੇ ਜ਼ੀਰੋ ਲਾ ਦਾਂ ਨੂੰ ਸੱਜੇ ਪਾਸੇ ਤਾਂ ਇਹ 20 ਬਣ ਜਾਊਗਾ। ਇਹਦਾ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਮੁੱਲ ਬਣ ਜਾਊਗਾ ਜ਼ੀਰੋ ਦਾ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਇਹ ਅੱਗੇ ਵਾਲੀ ਜ਼ੀਰੋ ਦਾ ਕੋਈ ਮੁੱਲ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਇਹ ਚਾਰ ਅੰਕੀ ਸੰਖਿਆ ਹੋ ਗਈ। ਆਪਾਂ ਕੀ ਕਰਾਂਗੇ ਤਿੰਨ ਲਿਖਣਗੇ ਸਭ ਤੋਂ ਸਭ ਤੋਂ ਛੋਟਾ ਜ਼ੀਰੋ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਛੋਟਾ ਕੀ ਹੈ ਤਿੰਨ ਹੈ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵਾਲਾ ਆਪਾਂ ਨੇ ਤਿੰਨ ਦੇਖਣਾ ਜੇ ਜ਼ੀਰੋ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਫਿਰ ਉਹ ਲਿਖ ਕੇ ਫਿਰ ਜ਼ੀਰੋ ਲਿਖਣੀ ਹੈ ਦੂਜੇ ਨੰਬਰ ਤੇ ਫਿਰ 5 8 9 ਠੀਕ ਹੈ ਇਹ ਤੁਹਾਡੀ ਛੋਟੀ ਤੋਂ ਛੋਟੀ ਸੰਖਿਆ ਬਣ ਗਈ ਅੱਗੇ ਦੇਖੋ ਵੱਖ-ਵੱਖ ਅੰਕਾਂ ਦਾ ਪ੍ਰਯੋਗ ਕਰਕੇ ਪੰਜ ਅੰਕਾਂ ਦੀ ਵੱਡੀ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਅਤੇ ਛੋਟੀ ਤੋਂ ਛੋਟੀ ਸੰਖਿਆ ਬਣਾਨੀ ਹੈ ਤੇ ਵੱਖ-ਵੱਖ ਅੰਕ ਕੀ ਹੋ ਸਕਦੇ ਨੇ ਜ਼ੀਰੋ 1 2 3 4 5 6 7 8 ਤੇ 9 ਵੱਡੀ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਸੰਖਿਆ ਬਣਾਣੀ ਹੈ ਤਾਂ ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਦੱਸਿਆ ਵੱਡੀ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਸੰਖਿਆ ਬਣਾਣੀ ਹੈ ਤਾਂ 5 ਅੰਕ ਦੀ ਬਣਾਣੀ ਹੈ ਤਾਂ ਪਿੱਛੇ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਵੱਡੇ ਪੰਜ ਅੰਕ ਹੈ ਉਹ ਆਪਾਂ ਲੈ ਲਾਂਗੇ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਘਟ ਦੇ ਕਰਮ ਵਿੱਚ ਲਿਖ ਦਾਂਗੇ ਇਹ ਵੱਡੀ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਸੰਖਿਆ ਹੋ ਗਈ ਜੇ ਛੋਟੀ ਤੋਂ ਛੋਟੀ ਬਣਾਣੀ ਹੈ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਛੋਟੇ ਪੰਜ ਅੰਕ ਲਾਂਗੇ छोटे पाँच की है जीरो एक दो तीन चार तो आप लिख दिए जीरो एक दो तीन चार पही है सॉरी पं नहीं लेना आपने चार तक कि यह सही है नहीं ये चार अंक की संख्या है अंक की नहीं है इस करके जीरो तो बाद छोटा कि हूँ है, है, जीरो फिर दो तीन चार यीक है इस तरह लिखना यद आंसर देखो बड़ी तो बड़ी की बन गई अठानवे हज़ार सात सौ पैंठ तो छोटी तो छोटी संख्या की बन गई दस हज़ार दो सौ चौंती ये तोड़ी एक्सरसाइज कंप्लीट होगी अगली एक्सरसाइज आप अगली वीडियो करा थैंक यू